टोनी एक छोटा सा कुत्ता था। हर शाम वह उसी गेट के पास बैठ जाता, जहां से उसका मालिक रोज काम से लौटता था। बरसात हो या सर्दी, टोनी की आंखें उसी रास्ते पर टिकी रहतीं। एक दिन एम्बुलेंस आई। लोग खामोश थे। मालिक वापस नहीं आए। दिन बीतते गए। लोगों ने टोनी को नए घर देने की कोशिश की, पर वह नहीं गया। एक रात ठंड बहुत ज्यादा थी। टोनी गेट के पास लेटा रहा। सुबह उसकी आंखें बंद थीं। उसकी गर्दन में एक पुराना पट्टा था, जिस पर लिखा था, मैं इंतजार कर रहा हूं। क्योंकि सच्चा प्यार अंत तक इंतजार करना जानता है।